मौसम बदलने पर खांसी और जुकाम होना एक आम बात है, और आप कोई भी एंटीबायोटिक दवाई या कोई भी एंटीवायरल या फिर कोई भी एलोपैथी दवाई ले लीजिए, इसे 3 से 4 दिन लग जाते हैं ठीक होने में। लेकिन वहीं अगर आप आयुर्वेदिक हर्ब्स का इस्तेमाल करें तो इसे बहुत जल्द फायदा मिल सकता है। इसमें सबसे पहली चीज है तुलसी और अदरक की चाय। अगर आप 1 कप पानी में तुलसी और अदरक मिलाकर उसे उबाल कर चाय की तरह पियेंगे तो ये काफी फायदेमंद है आपकी खांसी और जुकाम को ठीक करने के लिए। इसके अलावा आप अदरक, शहद और काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी खांसी और जुकाम को ठीक करने के लिए, और ये बहुत जल्द फायदा पहुंचाता है। अगर आपको खांसी और वो रुकने का नाम नहीं ले रही है तो आप गर्म पानी में भाप ले सकते हैं अपने लंग्स को, अपने फेफड़ों को क्लियर करने के लिए, जिससे खांसी में बहुत जल्द आराम हो।